स्टार्ट है। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं मच्छरा बाइक रिपेयर। अच्छा, आज हम आपको बताएंगे मजदूरों की गाड़ी पर कितना खर्चा आया है। तो ये हमने गाड़ी एक तैयार की है, इसके हमने बंद लाते हैं, इसके हमने कार्बोरेटर, फिल्टर, इसके इंडिकेटर वगैरह सब फिल्टर हुआ था वो भी बनाया। और इसका गाड़ी जो है कि लाट ली। इसका हमने वायरिंग का मुकम्मल काम किया और इंजन का ऑयल तब्दील किया और इंजन का ऑयल वगैरह क्लीनिंग और इसकी व्हील एडजस्टमेंट, आगे से फ्रेम इसका थोड़ा सा फिरा हुआ था। अच्छा, बकाया इसकी थोड़ी थोड़ी मेंटेनेंस वगैरह की हमने। चले हम आपको बताते हैं कि इस पर क्या क्या चीज़ें हमने इसमें डाली हैं और इस पर कितना कितना खर्चा है। ये हमारी बाइक आ गई 4 पहियों वाली मजदूर की। इसके हमने इंडिकेटर लगाए, ये इंडिकेटर आ गए इसके, ये इंडिकेटर आ गए, ये इसका दूसरी साइड का इंडिकेटर आ गया। फ्रंट लाइट इसकी, ये फ्रंट लाइट आ गई, बाहर पार्किंग लाइट हो गई है। और इसकी अब ये पीछे वाले इंडिकेटर आ गए, ये इसकी टेल लाइट आ गई। बहुत ही ज़बरदस्त ये तैयार हुई मोटरसाइकिल। और ये इसकी फ्रंट लाइटें आ गई, ये हॉर्न इसका हो गया। अच्छा, इसमें हमने 70 का फ़िल्टर इंस्टॉल किया, कारपेटर लगाकर 70 का ये फ़िल्टर हमने इंस्टॉल किया इसमें। और अब हम आपको इसको चला के बताते हैं। और ये आ गई हमारी मोटरसाइकिल, जो चलो 4 पहियों वाली है, जो हमारे बाबा जी चला रहे हैं। और इस पर ये स्टार्ट करके ये बैठ लेकर आए, स्लप लगा कर अच्छी कंडीशन में, मज़ा आ गया। चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।